आज का हमारा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, यूनिवर्सल मानक समय का आविष्कार किसने किया था? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3 सैनफोर्ड फ्लेमिंग। तो इससे संबंधित और अधिक जानकारी देख लेते हैं फ्रेंड्स। स्कॉटिश कैनेडियन इंजीनियर सैनफोर्ड फ्लेमिंग को विश्वव्यापी मानक समय वर्ल्ड वाइड स्टैंडर्ड टाइम के आविष्कार के रूप में जाना जाता है। 1876 में आयरलैंड की यात्रा के दौरान मुद्रित सूची में 3 AM के बजाय PM के मुद्रित होने के कारण अपनी ट्रेन छूट जाने के बाद उन्होंने पूरी विश्व के लिए 24 घंटे की एक घड़ी बनाने का प्रस्ताव प्रस्तुत किया, जो किसी सतही यामोत्तम रेखा से संबंध न हो बल्कि पृथ्वी के केंद्र पर स्थित हो। सार्वभौमिक रूप से उनके समय क्षेत्र टाइम जोन को 1929 तक स्वीकार किया गया था। फ्रेंड्स आपको ये कम समय में अधिक जानकारी फ्रेंड्स बहुत ही अच्छी लगी होंगी फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स इसी तरीके का स्टडी मटेरियल और भी प्राप्त करने के लिए फ्रेंड्स आप हमारे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स और सपोर्ट करें। साथ ही साथ में फ्रेंड्स ये वीडियो एक एजुकेशनल ग्रुप में अवश्य शेयर करें।